तो दोस्तों क्या होगा जब ऑफरोडिंग किंग महिंद्रा थार का टग ऑफ वॉर करा दिया जाए इस ट्रैक्टर से। चलिए देखते हैं आज किसकी हवा निकलती है और कौन है असली पावरफुल। लेकिन उससे पहले अगर आप भी सच्चे थार लवर हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए देखते हैं, टग ऑफ वॉर हो चुका है शुरू। तो आप ही कमेंट में बता सकते हैं थार पावरफुल है या ट्रैक्टर।